तो गाइस हमारा आ चुका है iQOO 10। तो हमने जो ऑर्डर किया था iQOO ऑफिशियल स्टोर से, देख सकते हो अपना ऑर्डर आ चुका है। अभी हम करने जा रहे हैं इसका अनबॉक्सिंग। तो ये हमारा एक दोस्त है, ठीक है, ये अनबॉक्स करेगा इसको। चलिए शुरू करते हैं। तो अभी इसका अनबॉक्सिंग हो रहा है, ये देख सकते हो। एक मिनट रुक। ये सभी सील्ड है, ठीक है। पैकिंग अच्छी लग रही है, कोई इसका बैच बुक नंबर कुछ नहीं है, सिर्फ ब्लैक बॉक्स है। चलो गाइस, ये हमारा हो चुका है अनबॉक्स इसका। तो ये हमारा है बिल वगैरह, ठीक है, ये बिल है हमारा। तो ये हमारे TWS हैं जो कि मेरे हैं। तो ये हमारा बीच में फ़ोन पड़ा है जिसने अभी निकाल लिया। तो गाइस ये हमारा फ़ोन iQOO न्यू, ठीक है, ओनली न्यू लिखा है, कोई 10, अच्छा 10 लिखा है इसके पीछे। तो ये देख सकते हो इसका वारंटी का सब कुछ। पीछे रुक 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 लो ये ना बस एवं ना एक नाजुक जो होंगे पन्नी वो तो उतार दे इथों। ओहो तू रुके रुके, ठीक है। इसके अंदर हमने इसके रैप वगैरह सब कुछ हटा लिए। अभी इसकी सील भी तो ये गाइस हमारा फ़ोन हो चुका सीधा। तो अभी देखते हैं सरप्राइज़ है या अनसरप्राइज है। ठीक है गाइस, ये देखो हमारे, इसको करते हैं साइड पे। ये हम काम का नहीं है, हम इसके अंदर देखते हैं क्या क्या है, ठीक है। तो ये एक हमको मिला है, ये कवर बैक कवर मिला है, ठीक है इसका। और अच्छा एक केबल है, ठीक है, टाइप सी है जो कि बहुत अच्छी क्वालिटी की दिख तो रही है। और एक बहुत ही बड़ा इन्वर्टर चार्जर मिला है भाई साहब, इसके ऊपर लिखा है 128 वाट। पेन भी मिल गया है, ठीक है। तो आप देख सकते हो इसका, जी देख सकते हो गाइस। तो ये एक पिन टूल है, ठीक है, सिम इजेक्टर। तो ये हमारे पास है चमचमाता ब्रांड न्यू iQOO 10, ठीक है, आप देख सकते हो। तो ये देख सकते हो फ़ोन हमारा। नीचे कैसा है, एक मिनट हम इसको पहले पूरा देखते हैं फ़ोन। जी हमारा फ़ोन ठीक है, बिल्कुल क्लीन एंड क्लियर है, कहीं भी किसी भी तरह का कोई डेंट वगैरह नहीं है। बस इसका एक मेरे को नोच अच्छा नहीं लगा। तो गाइस इसको अभी करते हैं स्टार्ट, बूट करते हैं, ठीक है। पहले तो इसके अंदर हमको एक वो मिला है ना, स्क्रीन प्रोटेक्शन मिला है ना, इसके ऊपर स्क्रीन प्रोटेक्शन है। और इसकी बात करते हैं कैमरा की, तो आप देख सकते हैं इसका कैमरा, ठीक है, इसके ऊपर लिखा है ASPH कैमरा के ऊपर। और उसके बाद हमको मिल जाते हैं इसके अंदर, आप देख सकते हो, एक पोर्ट्स हैं, बटन है और सिम कार्ड इसके अंदर है। और ऊपर इसके एक आईआर ब्लास्टर है। जूमिंग हो रही है क्या? तो ये आईआर ब्लास्टर है। आईआर ब्लास्टर असल में इसके अंदर है, ठीक है, कैमरे के अंदर आईआर ब्लास्टर अनबॉक्सिंग। तो ऊपर एक माइक्रोफोन है और एक, और दूसरी साइड इसके दो बटन है, ये वॉल्यूम अप डाउन है और ये पावर वाला है। और दूसरी साइड पे कुछ नहीं है, सिर्फ क्लीनिंग है। तो अभी इसको करते हैं हम बूट। गाइस देख सकते हैं हमारा फ़ोन बूट होना शुरू हो चुका है। इन्हें से नहीं होता है, हमको सरप्राइज़ मिला है, ये देख सकते हो, TWS i1e सॉरी। हाँ, तो देखेंगे, इसको भी अनबॉक्स करेंगे। पहले हमारा फ़ोन हो चुका है स्टार्ट, ठीक है। इसके अंदर हम अपना सब डिटेल वगैरह डाल देंगे।
तो ये हम उससे परमिशन वगैरह मांग रहा है। सेटअप हम ऑफलाइन करेंगे पहले, इसको सब स्किप कर देते एक बार। पुट्ठी साइड होंगे बढ़ना। तो ये हमारा फ़ोन हो चुका रेडी। तो काफ़ी आप सेल करना वीडियो च दिखा दे फोन। तो गेट स्टार्ट, ठीक है। तो आप देख सकते हैं गाइस, नंबर चेक करो पहले। तो हमारा ये फ़ोन है। वाकई यार फोन का। तो ये हम IMI चेक कर रहे हैं, ठीक है। सेम फ़ोन ओके। तो ठीक है, तो सबसे पहले आप देख सकते हैं इसके अंदर क्या क्या मिलता है हमको। प्रीन है या इससे कोई मिलता है कोई एक्स्ट्रा ऐप वगैरह। सीजर भी मिलती है। हाँ, कुछ एक्स्ट्रा ऐप में प्री लोडेड है, ठीक है, प्री इंस्टॉल है इसके अंदर, देख सकते हो आप, जो हमारे किसी काम के नहीं रहेंगे। सिर्फ एक नेटफ्लिक्स है और अमेज़ोन है। तो स्नैपचैट अमेज़न भी किसी काम का नहीं। ठीक है, तो आप देख सकते हो ये फ़ोन पे वगैरह जो हम री इंस्टॉल करेंगे, अनइंस्टॉल करेंगे यार पहले का देते हैं विच ये होंदा। तो देख सकते हो एक आईकू का स्टोर भी इसके अंदर। सभी पहले इसको अनइंस्टॉल करेंगे सभी चीज़ को, फिर दोबारा डाउनलोड करेंगे। अब देख सकते हो। हाँ, अभी इसका देखते हैं कैमरा। गाने तो देख सकते हो गाइस इसका कैमरा क्वालिटी कितना ही अच्छा है। इधर मैंने भी कैमरा क्वालिटी। तो गाइस ये हमारा दोस्त है, ठीक है, इसका हम फ़ोटो निकाला है अभी, ठीक है। ये इसका फेस है, आप देख सकते हो, बहुत ही अच्छा फेस आ रहा है इसका। इतना बुरा है मैं नहीं। तो ये था हमारा अनबॉक्सिंग iQOO 10, ठीक है, iQOO 10 न्यू का। तो अभी इसके साथ हम ये चार्जर आपको दिखा चुके हैं, और ये केबल है, ठीक है, और ये कुछ पेपर वर्क्स हैं जो हम कभी नहीं यूज़ करते, ठीक है। और ये हमारा एक बैक कवर है। और उसके बाद ये हमारे पास आ जाते हैं iQOO के TWS, ठीक है, IE। तो अब इसको करेंगे अनबॉक्स, बस ऐसे हमें चलते हैं। तो गाइस अनबॉक्स करने जा रहे हैं हमारे 1E TWS, ठीक है। ये देख सकते हो भाई साहब क्या TWS से दिख रहे हैं, बहुत ही पक्के हैं। और भाई साहब बहुत ही अच्छे। ऐसे खुलते हैं गाइस। अनबॉक्सिंग करानी हो तो इस बंदे को हम लेके जाएंगे, आपका एक दिन में इसके सभी कुछ कर देगा। बहुत ही अच्छे क्वालिटी के। और ये हमारे पास TWS है, देख सकते हो, प्रीमियम क्वालिटी है। जैसे अभी ले हैं, अभी बस लिए वो चार्जर तो देता नहीं नाल। और इसके अंदर हमको क्या क्या मिलता है, कुछ नहीं मिलता। और और कुछ नहीं है इसके अंदर, सिर्फ एक ये TWS ही है। और इसके अंदर केबल भी नहीं है, इन्होंने केबल का कट कर दिया, पैसों का लूट लिया गया हमेशा को। क्या केबल लगू जड़ी हुई लगू इसी टाइम। तो ठीक है गाइस, ये था हमारा फ़ोन, और ये थे हमारे TWS। तो ये फ़ोन भी अच्छा है, अच्छे हैं TWS के। और फ़ोन हैंड फील अच्छा लग रहा है, क्वालिटी तो अच्छा है फ़ोन का। ऐसे करें। तो गाइस ये था हमारा अनबॉक्सिंग आज का। तो देख सकते हो फ़ोन एंड TWS इसके। अब इसके अंदर हम क्या करेंगे, सिर्फ और सिर्फ BGMI करेंगे और कुछ नहीं करेंगे। ये हमारा गेमिंग फ़ोन है इसलिए। ठीक है गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर। और ये हमारा फ़ोन आ चुका है, हम इसका करेंगे रिव्यू, ठीक है। बहुत ही जल्द रिव्यू वीडियो आएगा इसका। अगर नहीं आया तो फिर किसी और से देख लेना। हो गया। तो इसको करते हैं हम पहले तो प्रोटेक्शन यूज़, क्योंकि हम प्रोटेक्शन के बहुत ही वो हैं प्रबंधक। अगर ना इसका प्रोटेक्शन लगाएंगे हम, इसका प्रोटेक्शन आज के ज़माने में कोई भी काम करो। तो ठीक है गाइस, इतना कुछ मिला है हमारे फ़ोन के साथ। एक फ़ोन के साथ बहुत कुछ है। और इसका नाम है iQOO New 10।